एक छोटा बच्चा एक जादुई सौर पैनल को सक्रिय करता है जो उसे ऊर्जा संरक्षण की शक्ति देता है। बच्चा ऊर्जा बचत वाले तरीकों को अपनाता है, जैसे लाइट बंद करना और ऊर्जा कुशल उपकरणों का उपयोग करना। एक बड़ा ऊर्जा भूखा राक्षस शहर पर हमला करता है और बच्चे को ऊर्जा संकट को दूर करना होता है। बच्चा अपनी शक्ति का उपयोग करके राक्षस को हराता है और शहर को ऊर्जा कुशल और स्वच्छ बना देता है।